सुमित मेरे YouTube चैनल मीरा इलेक्ट्रॉनिक्स से आपका स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं 2030 IC बोर्ड के बारे में। 2030 IC बोर्ड के हम लोग आउटपुट इनपुट सॉकेट को चेंज करेंगे, जो कि इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो आउटपुट और इनपुट का जो सॉकेट होता है वो कैसे चेंज होता है। और ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें इस वीडियो को। तो चलिए हम लोग अपने वीडियो को शुरू। तो फ्रेंड्स, आज हम इस 2030 IC बोर्ड के बारे में जानेंगे, जो कि आप देख सकते हैं मेरे पास 2030 IC बोर्ड है। तो ये देख सकते हो आपका 12012 का इनपुट है, ठीक है। और ये आपका बूफर का आउटपुट है और ये आपका चैनल का सभी चैनल के यहाँ पे कनेक्शन है, ठीक है। तो इससे हम लोग का ये 3 से ये बोर्ड का कनेक्शन होता है, ठीक है। तो हम लोग आज इसके इस पार्ट को चेंज करेंगे, जो कि आप देख सकते हैं ये इनपुट और आउटपुट का पार्ट है। तो यहाँ पे देख सकते हैं 2 पिन इसी में टूट गया है, तो इसे हम लोग यहाँ से निकाल के चेंज करेंगे, ठीक है। तो हम लोग इसे चेंज कर लेते हैं। तो हमें इसके जगह इसे लगाना है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। तो ये पुराना है, ये हमें नया इसे रिप्लेस कर देना है, ठीक है। तो हम लोग इसे निकाल लेते। तो हम लोग इसे सोल्डरिंग मशीन से इसे निकालने के बाद हम लोग मिलते हैं फिर वीडियो में। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं हमने इसे निकाल लिया है बोर्ड से। तो अब हम लोग इसे नए वाले को यहाँ पे लगाएंगे। तो ये देख लीजिए, आप इसे क्लियर कर लीजिएगा हर एक सोल्डरिंग को, तो बहुत ही अच्छे से ये लग जाएगा। ये देखिए, एक बार में ये बैठ गया है। अब इसे हम लोग सोल्ड कर देंगे। तो ये रहा हमारा सोल्डरिंग वायर, ये है। तो हम लोग इसे सेट कर ले रहे हैं। तो ये देख सकते हैं हम लोगों ने इसे सोल्ड कर लिया है, बहुत ही अच्छे तरीके से सोल्ड हो चुका है। और भी कहीं अगर गैप दिखाई दे तो आप लोग सोल्ड कर लीजिएगा, मैं कर ले रहा हूँ। यहाँ पे हल्का गैप दिखाई दे रहा है। तो ये देख सकते हैं हम लोगों ने पूरे अच्छे तरीके से इसे सोल्ड कर लिया है, देख सकते हैं। तो हम लोग का ये रेडी हो गया, ये देख सकते हैं। तो आज की वीडियो यहीं तक, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। थैंक यू।